इंडिया में जब किसी भी आईसीसी इवेंट में एयर शो होता है तो आप नोटिस करना कि इसे अपोनेंट टीम, हमारी टीम, हमारा पूरा क्राउड एंजॉय करता है। लेकिन जब पाकिस्तान ने ये कोशिश करी तो सारा क्राउड हैरान रह गया। जी हाँ भैया, पाकिस्तान वर्सेस न्यूजीलैंड के बीच जब पीसीबी ने एयर शो करवाया, जहाँ लोगों को एक्साइटमेंट रहना था, वहाँ लोगों को डर लग रहा था कि हमारे ऊपर अटैक तो नहीं हो गया। क्राउड की बात नहीं बल्कि न्यूजीलैंड के प्लेयर भी थोड़ी देर के लिए डर गए थे कि उनके ऊपर कोई अटैक तो नहीं हो रहा है करके। खासकर इस तस्वीर में डेविन कॉनवे को देखकर ऐसा लगता है कि इन्होंने समझ ही लिया था कि मुझ पर अटैक होने वाला है और इसीलिए शायद ये झुककर छुप भी रहे थे। हालांकि कुछ समय बाद जब सबको समझ आ गया था कि यहाँ पर पीसीबी का एयर शो हो रहा है, तब सब कंफर्ट भी हो गए थे और सबने एंजॉय भी किया। और ऐसे क्रिकेट रिलेटेड कंटेंट देखते रहने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना।